एक एक मंथ महीना पहले। पहले आपका कराया था, आपका वीडियो उसने भी लिए थे हम। तो अभी आपका कैसा है ये बताइए। पहले से तो बेटर है। पिछली बार करवाए थे तो पहले उस टाइम बहुत रिलीफ मिला था, इसलिए दोबारा फिर से। हाँ सही है, बीच बीच में अगर 2-3 सेशन ले लिया आपने तो ठीक है। आपका तो 1 महीना पहले किया था ना। हाँ। सीधा एकदम आराम से रिलैक्स होकर के रहिए। लूज रखिए शरीर एकदम। गुड। कोई दिक्कत नहीं। पहली बार आदमी को लगता है कि क्या करेगा, अभी तो आप करा चुकी हैं तो कोई दिक्कत नहीं। लूज रखिएगा, मेरे हाथ को छोड़ दीजिए। ठीक है, चलिए इस पे आके बैठिए। तो बाल बढ़वाइए, आराम से रिलैक्स हो। यहाँ मेरे हाथ छोड़ दीजिए, थोड़ा इसमें स्ट्रेच करेंगे इसको। मेरे हाथ छोड़ दीजिए, एकदम रिलैक्स होकर पैर लूज रखिए, शरीर ढीला रखिए। अभी जरा पेट के बल हो जाइए। दोनों हाथ नीचे कर दीजिए। इसको डूब भी सकते हैं आराम से। डूब। थोड़ी मेरी सांस लीजिए, चलिए लूज कर। एक बार छोड़िए, तो छोड़िए, ऐसे देखिए, इधर देखिए, ऐसा ये खाली रहना चाहिए। एक बार मेरी सांस लीजिए, छोड़िए। फिर से एक बार छोड़िए, फिर एक बार, आइए जरा करवट में जाइए। थोड़ा आप यहाँ आइए, इधर आ जाओ। लूज कोई दिक्कत नहीं। आराम है। हाँ आराम। इधर हो जाओ। इसको सेट कर दो।
इसको मोड़िए। सामने देखिए, यूं रखिए सर, एकदम आराम से रिलैक्स होता है। थोड़ा इधर आ जाए। सीधे हो जाए, सीधे हो जाए। यहाँ देखिए, थोड़ा छोड़ो, थोड़ा देखो, शॉर्ट है लॉन्ग है, थोड़ा करो इनका सेट करके, लूज रखिए। गुड। इस पे आइए। हाथ फंसाइए आपस में, दोनों हाथ माथे के नीचे रखिए, यहाँ से फंसाइए, हाँ, लूज, यहाँ से नहीं, गुड। ठीक है, कैसा, कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है। ये दिक्कत का जो एडजस्टमेंट है, इसको हम लोग पेशेंट लोग का करते हैं, जो लोग भी वर्किंग है, यूथ कॉमनली काम कर रहे हैं ज़्यादा, तो इसके वजह से जो स्टिफनेस आ रहा है, बैक पेन और नेक पेन, ये सब चीज़ में, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा जो है दूसरा अन्य उपाय है, ये सबसे अच्छा उपाय है। इसको अपनाइए, बीच बीच में कराते रहेंगे, एक्सरसाइजेज जो बताइए वो करते रहिए, फिट रहेंगे, ठीक रहेंगे। ठीक है, वीडियो आपका यूज़ कर सकते हैं। हाँ, ठीक है।